एक्यू आयुर्वेदिक। स्वागत है आप सभी का। आप सब लोग मेरी वीडियोस बहुत लाइक कर रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। मैं हर वीडियो में कहती हूँ कि अगर आपको किसी एक प्रॉपर डिजीज के बारे में पता करना है तो आप मुझे कमेंट में लिख कर दे सकते हैं। मैं उस चीज का वीडियो आपको बना के दे दूंगी। और हाँ, मैं फिर से आपसे कहना चाहूँगी कि ये प्राइमरी इलाज है, ट्रीटमेंट है। इसके आगे अगर आपको कुछ भी ट्रीटमेंट चाहिए तो नीचे आपको मेरा एक कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, आप मुझसे ऑनलाइन कंसल्ट कर सकते हैं। तो आज जिस टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है बहुत ज़्यादा कोल्ड, कफ, हैवीनेस लग रहा है बॉडी में। हम दवाइयाँ भी ले चुके हैं, उसके बाद भी ठीक नहीं हो रहा है। तो हमें क्या करना चाहिए? मैं ये नहीं कहूँगी कि आपको दवाइयाँ बंद कर देनी चाहिए, जो मेडिसिन आप ले रहे हैं वो बंद कर देनी चाहिए, पर हाँ मैं कहूँगी कि उसके साथ आप कुछ अगर एक्यूप्रेशर ट्रिप्स भी अप्लाई करते हैं, कुछ उनको भी यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो ज़्यादा ना बोलते हुए, एक्यूप्रेशर टिप क्या है इसके लिए ये है कि हमें अपने थंब पे, देखिए आपने देखा होगा ये ब्लैक कलर लगा है मेरे थंब पे, वैसे आपको लिंक पे मिल जाएगा। ये इसमें जो मैंने ब्लैक कलर लगाया है वो यहाँ से लेकर यहाँ तक, और ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो ब्लैक कलर की लाइन आपको दिख रही है ये हम लोगों ने ऐसे ही नहीं लगाई है, इसके पीछे पूरा थ्योरी है। इस थ्योरी में हमने जो ट्रीटमेंट जो हमने ये बनाया है, इसके लिए जो हमने यूज किया है दैट इज TCM, ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन। अगेन EAV इज इलेक्ट्रो एक्यूपंक्चर बाय डॉक्टर वोल, जो कि जर्मन के साइंटिस्ट है, जर्मन के MBBS डॉक्टर है, उन्होंने बताया है। तो ये ट्रीटमेंट हम किस बेस पे कर रहे हैं, थोड़ा आप लोगों को भी नॉलेज होना चाहिए। यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा पूरा लिम्फ मेरिडियन जा रहा होता है, जो हमारे बॉडी के जितने भी लिम्फ नोड्स होते हैं जो टॉक्सिफिकेशन करते हैं उनको बाहर निकालते हैं। ये हमारा लंग्स का मेरिडियन है, कफ एंड कोल्ड हमें लंग्स से ही ठीक होता है। ये आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर के थ्रू स्प्लीन है, मींस स्प्लीन हमारा पूरा बॉडी में लिम्फ नोड को कंट्रोल करने का काम करता है। तो ये तीनों पे जब हम वर्कआउट करेंगे, मींस यहाँ पे हमें लिम्फ मेरिडियन, लंग्स और स्प्लीन, इस पे आप तीनों पे अगर ब्लैक स्केच पेन, नाउ ब्लैक स्केच पेन ही क्यों? देखिए ब्लैक स्केच पेन हम इसलिए लगाते हैं बिकॉज ब्लैक कलर जो होता है वो आपके इन्फेक्शन को खत्म करता है। आप लोगों ने देखा होगा बहुत पुराने टाइम पे अगर छोटे बच्चों को वर्म्स हो जाते थे, बहुत पुराने टाइम की बात कर रही हूँ, आप अभी स्टडी कीजिएगा, तो वहाँ के गांव के लोग उन्हें क्या करते थे ना, अंधेरे कमरे में 1 से 1.5 दिन के लिए छोड़ देते थे उनकी मम्मी के साथ, तो वो वर्म्स ठीक हो जाते थे। मींस ब्लैक कलर जो है वो आपके इन्फेक्शन को ठीक करता है। तो मैं आपको प्रोटोकॉल एक बार फिर से बता रही हूँ, आप देख लीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स।